कार्रवाई शुरू हो गई और बजट पेश होने वाला है। आपको बताते चले, आज 2022-23 का बजट पेश होने वाला है और केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण बजट पेश करेंगी। सीधी तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। Honorable Speaker, Honorable Speaker, sir, I present the budget for the year 2022-23. At the outset, sir, I want to take a moment to express my empathy for those who had to bear adverse health and economic effects of the pandemic. The overall sharp rebound and recovery of the economy is reflective of our country's strong resilience. India's economic growth in the current year is estimated to be 9.2%, highest among all large economies. I recognize we are in the midst of an Omicron wave with high incidence but milder symptoms. Further, the speed and coverage of our vaccination campaign has helped greatly. With an accelerated improvement of health infrastructure in the past 2 years, we are in a strong position to withstand challenges. I am confident that with Sabka Prayas, we will continue our journey with strong growth. Honorable Speaker, we are marking Azadi Ka Amrit Mahotsav and have entered into Amrit Kal, the 25-year-long lead-up to India at 100. Honorable Prime Minister, in his Independence Day address, had set out the vision for India at 100. By achieving certain goals during Amrit Kal, our government aims to attain this vision. They are complementing the macroeconomic level growth focus with a microeconomic level all-inclusive welfare focus, promoting digital economy and fintech, technology-enabled development, energy transition, and climate action, and relying on virtuous cycles starting from private investment with public capital investment, helping to crowd in private investment. Since 2014, our government's focus has been on empowerment of citizens, especially the poor and the marginalized. Measures have included programs that have provided housing, electricity, cooking gas, and access to water. We also have programs for ensuring financial inclusion and direct benefit transfers. We are committed to strengthening the abilities of the poor to tap all opportunities. Our government constantly strives to provide the necessary ecosystem for the middle classes, a vast and wide section which is populated across various middle-income brackets, to make use of the opportunities they so desire. This budget seeks to lay the foundation and give a blueprint to steer the economy over Amrit Kal of the next 25 years, from India at 75 to India at 100. It continues to build on the vision drawn in the budget of 21-22. Its fundamental tenets, which included transparency of financial statement and fiscal position, reflect the government's intent, strengths, and challenges. This continues to guide us. The initiatives of the last year's budget have seen significant progress and have been provided with adequate allocations in this budget as well. The strengthening of health infrastructure, speedy implementation of the vaccination program, and the nationwide resilient response to the current wave of the pandemic are evident for all. The productivity-linked incentive in 14 sectors for achieving the vision of Atmanirbhar Bharat has received excellent response, with potential to create 60 lakh new jobs and an additional production of 30 lakh crore during next 5 years.
towards implementation of the new public sector enterprise policy, the strategic transfer of ownership of Air India has been completed. The strategic partner. The strategic partner for Neelanchal Ispat Nigam Limited has been selected. The public issue of the LIC is expected shortly. Others too are in the process for 2022-23. The National Bank for Infrastructure Development and National Asset Reconstruction Company have commenced their activities. Honorable Speaker, sir, Budget 2021-22 had provided a sharp increase in provision for public investment or capital expenditure. Throughout the year, with the Honorable Prime Minister guiding the implementation, our economic recovery is continuing to benefit from the multiplier effect. This budget continues to provide impetus for growth. It lays a parallel track of, one, a blueprint for the Amrit Kaal, which is futuristic and inclusive. This will directly benefit our youth, women, farmers, the scheduled castes, and the scheduled tribes. And number two, big private public investment. Number two, big public investment for modern infrastructure, readying for India at 100. This shall be guided by PM Gati Shakti and be benefited by the synergy of multimodal approach. Moving forward on this parallel track, we lay the following four priorities: PM Gati Shakti, inclusive development, productivity enhancement and investment, sunrise opportunities, energy transition, and climate action, and four, financing of investments. PM Gati Shakti. PM Gati Shakti is a transformative approach for economic growth and sustainable development. The approach is driven by seven engines, namely roads, railways, airports, ports, mass transport, waterways, and logistics infrastructure. All seven engines will pull forward the economy in unison. These engines are supported by the complementary roles of energy transmission, IT communication, bulk water and sewerage, and social infrastructure. Finally, the approach is powered by clean energy and Sabka Prayas, the efforts of the central government, the state governments, and the private sector together, leading to a huge job and entrepreneurial opportunities, opportunities for all, especially the youth. PM Gati Shakti Master Plan, National Master Plan, the scope of PM Gati Shakti National Master Plan will encompass the seven engines for economic transformation, seamless multimodal connectivity, and logistics efficiency. It will also include the infrastructure development by the state governments as per Gati Shakti Master Plan. The focus will be on planning, financing, including through innovative ways, use of technology, and speedier implementation. The projects pertaining to these seven engines in the national infrastructure. तो वह तो मंत्री निर्मला सीतारमण बजट पेश कर रही हैं. आपको बताते चले, इस बजट में सरकार के इरादे को दर्शाया गया है, विकास को प्रोत्साहन मिलेगा. तो वहीं आपको बताते चले, महिलाओं को किस तरीके से लाभ मिल सकता है, इस पर भी इस बजट में बात की गई है. तो वहीं 30 लाख अतिरिक्त नौकरियां भी दी जाएंगी, और कोरोना में जिनको नुकसान हुआ है उसके प्रति सबसे पहले वित्त मंत्री ने संवेदनाएं व्यक्त की, और विकास यात्रा को जारी रखा जाएगा. इस बजट से विकास यात्रा लगातार जारी रहेगी. 60 लाख लोगों को नौकरियां देने का लक्ष्य भी रखा गया है. तो गरीबों की कैसे मदद की जा सकती है, गरीबों की कैसे क्षमता को बढ़ाया जा सकता है, इस पर भी विचार किया गया है. आपको बताते चले, LIC का IPO जल्द आ जाएगा. तो वहीं विकास को प्रोत्साहन दिया गया इस बजट में, सरकार के इरादे को इस बजट में दर्शाया गया है.
बजट से युवा महिलाओं को और किसानों को फायदा होगा। पीएम गति शक्ति के जरिए निवेश भी बढ़ा है, तो वहीं आपको बताते चले अर्थव्यवस्था को लगातार बढ़ावा दिया जा रहा है और अर्थव्यवस्था लगातार बढ़ रही है। दो साल में चुनौती से लड़ने के लिए पूरी तरीके से हम मजबूत हो चुके हैं, वित्त मंत्री ने ऐसा कहा। और हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को कैसे मजबूत किया जा सकता है इस बजट में, ये पूरा सब कुछ दर्शाया गया है। तो ये भारत की अर्थव्यवस्था में तेजी लाई जाएगी। आपको बताते चले 30 लाख अतिरिक्त नौकरियां आएंगी और महिलाओं को किस तरीके से फायदा हो सकता है इस पर भी बातचीत की गई है इस बजट में। तो वहीं सरकार के इरादों को पूरी तरीके से दर्शाया गया है और विकास को प्रोत्साहन दिया गया, यानी कि आने वाले समय में विकास और ज्यादा तेजी से बढ़ेगा। तो आपको बताते चले 25 साल की बुनियाद ये बजट पेश करने वाला ने जा रहा है। ये बजट बेहद खास है क्योंकि 25 साल की बुनियाद इस बजट में पेश हो जाएगी और सबसे अहम बात यह है कि विकास को बढ़ावा दिया जा रहा है इस बजट से। गरीबों की क्षमता को कैसे बढ़ाया जाए इस पर भी फोकस किया गया है और विकास यात्रा को कैसे गति दी जाए इस बजट में इस पर भी फोकस किया गया है। 60 लाख लोगों को नौकरियां दी जाएंगी, 30 लाख अतिरिक्त नौकरियां देने का लक्ष्य रखा गया है। तो वहीं आपको बता दें LIC का IPO जल्द ही आज आएगा। सौ साल के लिए ढांचागत सुविधाओं को भी बढ़ाया जाएगा, यानी यह बजट बेहद खास है क्योंकि कई सारे बदलाव इस बजट के बाद देखने को मिलेंगे और हर एक वर्ग को यहां पर मदद की जाएगी। वो बात हो कारोबारियों की, वो बात हो महिलाओं की, या फिर वो बात हो गरीबों की क्षमता को बढ़ाने की, सब पर पूरी तरीके से फोकस किया गया, यानी विकास पर बात की जा रही है, विकास को बढ़ाया दिया जाएगा। वहीं आपको बताते चले विकास की यात्रा को लगातार जारी रखेगा ये बजट और अर्थव्यवस्था में भी लगातार बढ़ोतरी होती चली जा रही है। देश का आम बजट पेश हो रहा है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण लगातार बजट पेश कर रही हैं। तो आपको बताते चले किस तरीके से विकास यात्रा को बढ़ाया जाएगा, अर्थव्यवस्था को कैसे पटरी पर लाया जाएगा इस पर मेन फोकस किया गया है और 30 लाख अतिरिक्त नौकरियां दी जाएंगी। पीएम गति शक्ति मास्टर प्लान भी पूरी तरीके से तैयार कर लिया गया है और मोदी सरकार ने यह मास्टर प्लान बनाया है जिसके बाद हर वर्ग के लोगों को यहां पर फायदा पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को भी पूरी तरीके से बढ़ावा दिया जाएगा, पीएम गति शक्ति मास्टर प्लान को भी पूरी तरीके से तैयार कर लिया गया जिससे आने वाले समय में विकास किस तरीके से हो सकता है, विकास की यात्रा को कैसे गति दी जा सकती है इस पर मेन फोकस किया गया है। तो इस बार का बजट बेहद खास है। तो आपको बताते चलें हर वर्ग को ध्यान में रखते हुए यह बजट पेश किया जा रहा है, हर वर्ग के लिए मदद होगी इस बजट के बाद से। तो विकास यात्रा को जारी रखने के लिए भी ये बजट काफी ज्यादा खास है। भारत की अर्थव्यवस्था में लगातार तेजी आ रही है, 60 लाख अतिरिक्त नौकरी देने की क्षमता भी रखी गई है। तो वहीं आपको बताते चले समावेशी विकास कैसे आगे बढ़ेगा इस पर भी फोकस किया गया है और किसानों की अगर बात की जाए, किसानों की बात हो रही है क्योंकि लगातार किसान भी नजर बना के रखे हुए थे कि आखिरकार उनके लिए कैसे मदद पहुंच सकती है, उनके लिए क्या कुछ इस बार बजट में सोचा गया है। तो आपको बताते चले एक साल में 25,000 किलोमीटर का हाईवे भी बनाया जाएगा। और किसानों के खातों में सीधे पैसे भेजे जाएंगे जिससे उन्हें आने वाले समय में मदद मिल सके। तो किसानों को भी एक यहां पर राहत दी गई है, खेती को बढ़ावा देने के लिए भी कई सारी योजनाएं चलाई जाएंगी।
बजट में वित्त मंत्री ने चार प्राथमिकताएं पेश करी हैं। आपको बताते चले, एक साल में 25,000 किलोमीटर का हाईवे बनाया जाएगा। मोदी सरकार ने पूरी तरीके से मास्टर प्लान तैयार कर लिया है कि कैसे आखिरकार विकास हो सकता है, कैसे विकास की जो गति है उसको बढ़ावा दिया जा सकता है। पीएम गति शक्ति से इंफ्रास्ट्रक्चर का भी विकास होगा। और आपको बताते चले, इस बजट के बाद से नए तरीके से विकास की व्यवस्थाओं को लागू किया जाएगा। और अब वित्त मंत्री किसानों के लिए बातचीत कर रही है, किसानों को कैसे मदद पहुंचाई जा सकती है और किसानों को किस तरीके से हाईटेक व्यवस्थाएं, डिजिटल सुविधाएं प्राप्त की जा सकती हैं, इस पर मेन फोकस किया जाएगा। केमिकल मुक्त खेती को बढ़ावा दिया जाएगा। तो आपको बताते चले, हाईवे विस्तार पर भी 20,000 करोड़ का खर्चा होगा। तो वहीं आपको बता दें, एक साल में 25,000 किलोमीटर का हाईवे बनाया जाएगा, 20,000 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे हाईवे विस्तार के लिए। बढ़ावा दिया जा सकता है, यह लक्ष्य रखा गया है। तो किसानों के लिए यहां पर एक यह लक्ष्य है। तो केमिकल मुक्त खेती कैसे की जा सकती है, इस पर भी चर्चा की गई है। तो किसानों के लिए बातचीत हो रही है फिलहाल इस समय, और किसानों की जो खेती है, कैसे किसानों की आय को दोगुना किया जाए, इस पर चर्चा की जा रही है। और मेन फोकस यहां पर है कि कैसे केमिकल मुक्त खेती की जा सकती है, केमिकल मुक्त खेती को बढ़ावा देने का लक्ष्य रखा गया इस बजट में। और पीएम गति शक्ति का जो मास्टर प्लान है उसी के मद्देनजर इन सभी चीजों पर चर्चा की जा रही है। हाईवे विस्तार पर 20,000 करोड़ का खर्च होगा और लगातार बजट 2022 पर हम चर्चा कर रहे हैं। और हमारे साथ तमाम मेहमान भी जुड़ गए हैं, पंकज गुप्ता हमारे साथ जुड़ गए हैं, सीए हैं, और अजय सिंघाल हमारे साथ सीए जुड़ गए हैं, शेयर मार्केट एक्सपर्ट भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। तो हम इनसे भी चर्चा करेंगे इस बजट को लेकर के, क्योंकि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण लगातार बजट पेश कर रही हैं और भारत की अर्थव्यवस्था में किस तरीके से तेजी लाई जाएगी इस पर फोकस किया गया है। और आपको बताते चले, एमएसपी पर जिस तरीके से किसान लगातार मांग कर रहे थे, यहां पर एक बड़ा ऐलान किया गया है, एमएसपी पर रिकॉर्ड खेती की खरीदारी की जाएगी। तो एक साल में आपको बताते चले, 25,000 किलोमीटर का हाईवे बनेगा, 20,000 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। एमएसपी पर किसानों से रिकॉर्ड खरीदारी की जाएगी। तो एक बड़ी घोषणा यहां पर की गई है, एमएसपी से पर किसानों से रिकॉर्ड खरीदारी की जाएगी। किसान लगातार एमएसपी को लेकर के मांग उठा रहे थे, एक बड़ी घोषणा यहां पर किसानों के लिए कर दी गई है। और वहीं आपको बताते चलें, एक साल में 25,000 किलोमीटर का हाईवे भी बनाया जाएगा और 20,000 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। तो हर वर्ग को यहां पर ध्यान में रखते हुए इस बजट को पेश किया जा रहा है। और केमिकल मुक्त खेती कैसे की जा सकती है, इस पर भी यहां पर बढ़ावा दिया जाएगा, इस पर भी चर्चा की जाएगी। ऑर्गेनिक खेती पर सरकार का जोर है फिलहाल, आपको बताते चले, किसानों के लिए कई सारे ऐलान कर दिए गए हैं कि ऑर्गेनिक खेती को कैसे बढ़ावा दिया जा सकता है, इस पर चर्चा की गई है। तो वहीं एमएसपी पर रिकॉर्ड खरीदारी की जाएगी किसानों से, किसानों को डिजिटल सर्विस दी जाएगी। ऑर्गेनिक खेती ही इस बार का लक्ष्य रखा जाएगा, डिजिटल सुविधाएं किसानों को कैसे दी जा सकती है इस पर फोकस किया जाएगा, ताकि किसान ज्यादा से ज्यादा जुड़ पाए, ज्यादा से ज्यादा जागरूक हो पाए। और साल 2023 मोटा अनाज वर्ष घोषित होगा। आपको बताते चले, 2023 को मोटा अनाज वर्ष घोषित कर दिया गया है।
तिलहनों के उत्पादन को भी बढ़ावा दिया जाएगा। तो आपको बताते चले, किसान के लिए यहाँ पर कई सारी घोषणाएं कर दी गई हैं, ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा दिया जाएगा। तो साल 2023 को मोटा अनाज वर्ष घोषित कर दिया गया है। सिंचाई पेयजल सुविधा बढ़ाने पर भी जोर दिया जाएगा। तो लगातार जिस तरीके से आप देखिए, किसानों को जो समस्याएं होती थी, एक सबसे बड़ी उनकी मांग थी एमएसपी, और उसके बाद उन्हें सिंचाई में कई तरीके की समस्याएं होती थी, लेकिन अब हर एक समस्या को ध्यान में रखा गया है। तो बजट 2022 पर लगातार हम चर्चा कर रहे हैं, और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण आपको बताते चले बजट पेश कर रहे हैं। तो वहीं आपको बताते चले, हमारे साथ खास मेहमान भी जुड़ गए हैं। पंकज गुप्ता सीए हमारे साथ जुड़ गए हैं, और अजय सिंघाल अर्थशास्त्री सीए शेयर मार्केट के एक्सपर्ट हमारे साथ जुड़ गए। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। हम आपके पास भी आएंगे, लेकिन उससे पहले सुन लेते कि आखिरकार वित्त मंत्री क्या कुछ कह रही हैं। Through online training, it'll also provide API-based trusted skill credentials, payment and discovery layers to find relevant jobs and entrepreneurial opportunities. Startups will be promoted to facilitate drone shakti through varied applications and for drone as a service. तो आपको बताते चले, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण लगातार घोषणाएं कर रही हैं और बता रही हैं कि इस बार उनके बजट में क्या कुछ खास है। तो किसानों के लिए बड़ी घोषणाएं करी गई हैं, जहां पर एमएसपी पर रिकॉर्ड खरीदारी की जाएगी, ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा दिया जाएगा, तिलहन के उत्पादों पर बढ़ावा दिया जाएगा। तो वहीं आपको बताते चले, सिंचाई की जो समस्या होती थी किसानों को, उस पर भी जोर दिया जाएगा। डिजिटल सुविधा किसानों को उपलब्ध करवाई जाएगी, ताकि किसान लगातार जागरूक होते चले जाएं और उन्हें ज्यादा से ज्यादा लाभ दिया जा सके। तो हर वर्ग को ध्यान में रखा गया है। अब आपको बताते चले, बच्चों के लिए घोषणाएं कर रही हैं वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की, कैसे युवाओं को मदद दी जा सकती है। जिस तरीके से युवाओं को परेशानियां हो रही थी, बच्चों को किस प्रकार की परेशानियां आ रही थी, एमएसएमई के लिए 2 लाख करोड़ की अतिरिक्त मदद दी जाएगी। तो कई बड़ी घोषणाएं यहां पर वित्त मंत्री लगातार कर रही हैं। कारोबार रोजगार के लिए डिजिटल स्किल को बढ़ावा दिया जाएगा। तो आपको बताते चले, अगर हम कारोबार की बात करते हैं या फिर डिजिटलाइजेशन की बात करते हैं, तो इसको लेकर के भी लगातार बढ़ावा देने की बात यहां पर हो रही है। ऑर्गेनिक खेती पर केंद्र सरकार का इस समय जोर है, ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा दिया जाएगा, रसायन मुक्त खेती को बढ़ावा देने का यहां पर लक्ष्य रखा गया है। किसानों को पूरी तरीके से मदद पहुंचाई जाए, इस पर भी जोर दिया गया है इस बजट में। एमएसपी पर रिकॉर्ड खरीदारी की जाएगी, क्योंकि लगातार जिस तरीके से हम देख रहे थे किसान मांग कर रहे थे एमएसपी को लेकर के, तो यहां पर एक बड़ी घोषणा कर दी गई है किसानों के लिए कि एमएसपी पर रिकॉर्ड खरीदारी की जाएगी, और छात्रों को पूरे देश में शिक्षा उपलब्ध हो सके, किसी भी प्रकार से कोई परेशानी यहां पर छात्रों को ना हो, इसके लिए डिजिटल विद्यालयों की स्थापना की जाएगी। हर भाषा में शिक्षा यहां पर प्रदान की जाएगी छात्रों को। तो छात्रों को आने वाले समय में शिक्षा लेने में किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो, इस पर जोर दिया जा रहा है। तो आप देखिए, लगातार हर वर्ग पर ध्यान दिया जा रहा है। अगर हम बात करते हैं किसानों की, बात करते हैं छात्रों की, या फिर बात करें हम गरीबों की, तो हर वर्ग को यहां पर ध्यान में दिया जा रहा है। हर वर्ग पर कुछ ना कुछ घोषणाएं की जा रही हैं। जिस तरीके से उम्मीद लगाकर बैठे हुए थे सभी लोग, और पूरे देश में
टीकाकरण भी पूरी तरीके से किया जा रहा है? This is national tele mental health program will be launched. This will include a network of 23 tele mental health centers. पूरे देश में टीकाकरण तेजी से हो रहा है, किसानों के लिए बड़ा ऐलान किया गया है। हाईवे बनाने के लिए 20,000 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे एक साल में और 25,000 किलोमीटर का हाईवे यहां पर एक साल में बनाया जाएगा। क्लीन एनर्जी क्लाइमेट सरकार की प्राथमिकता रहेगी। मेक इन इंडिया के लिए 60 लाख नौकरियों की घोषणा कर दी गई है और LIC का IPO जल्द आएगा। नारी शक्ति की बात की जाए तो नारी शक्ति का जो पर जोर दिया जा रहा है, तो महिला एवं बाल विकास कल्याण योजनाओं को पुनर्जीवित किया गया और महिलाओं के लिए बड़ी घोषणा यहां पर अब हो रही है। तो आपको बताते चले, एक बड़ी घोषणा यहां पर हुई है। नई तरीके की आंगनवाड़ी यहां पर बनाई जाएंगी जिससे महिलाओं को सुविधा दी जा सके। हर प्रकार की सुविधा इस आंगनवाड़ी में उपलब्ध होगी और महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए यहां पर अब घोषणा हो रही है। 2 लाख आंगनवाड़ियों को सक्षम आंगनवाड़ी के रूप में उन्नत किया जाएगा जिससे महिलाओं को आने वाले समय में मदद मिल सके और हर घर नल से जल भी मिलेगा। तो 60 करोड़ परिवारों को जिस तरीके से कवर किया गया 2 सालों में और हर घर को नल का पानी उपलब्ध हो रहा है, आने वाले समय में और ज्यादा इस पर ध्यान दिया जाएगा। कौशल विकास के लिए भी पोर्टल तैयार किए गए हैं। आपको बताते चलें कि बड़ी घोषणा यहां पर यह भी हुई, 5 नदियों को आपस में जोड़ा जाएगा ताकि किसानों को मदद मिल सके और आने वाले समय में किसानों को किसी प्रकार की समस्या ना हो। तो आपको बताते चले, मिडिल क्लास फैमिली के लिए यहां पर घोषणा हो रही है। शहरी क्षेत्रों में मिडिल क्लास फैमिली के लिए Council. It will fund infrastructure in the spirit of PM Gati Shakti and social development projects based on felt needs of the Northeast. This will enable livelihood activities for youth and women. तो मिडिल क्लास फैमिली के लिए एक बड़ी घोषणा यहाँ पर हुई है। शहरी क्षेत्रों में कम दामों में घर उपलब्ध कराए जाएंगे, मिडिल क्लास फैमिली के लिए घोषणा की गई है। और समग्र कल्याण ही इस बार लक्ष्य रखा गया है। पिछले वित्त वर्ष में प्रगति हुई है और लगातार इसी दिशा पर हम लगातार बढ़ रहे हैं। भारत की अर्थव्यवस्था में तेजी लाई जाएगी, विकास यात्रा को कैसे गति दी जाए इस पर भी यहां पर फोकस किया जा रहा है। तो नेशनल हाईवे का नेटवर्क भी यहां पर बढ़ावा देने के लिए बात की गई है और 25,000 किलोमीटर का यहां पर नेटवर्क होगा नेशनल हाईवे का, जिसमें 20,000 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। तो स्वास्थ्य पोषण वित्तीय स्थिति में लगातार प्रगति हो रही है, इस पर भी फोकस किया गया है और आने वाले समय में इसको लेकर के भी तमाम घोषणाएं की गई हैं।
तो देश का आम बजट 2022-23 पेश कर रही है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, लगातार घोषणाएं करती जा रही हैं। हम बात करें छात्रों की या फिर बात की जाए किसानों की या फिर मिडिल क्लास फैमिली की बात की जाए, आपको बताते चलें लगातार घोषणाएं हो रही हैं, आम बजट वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण पेश कर रही हैं। पिछले 10 साल में हमने बहुत ज्यादा तरक्की की है और इस बजट में अगले 25 साल का ब्लूप्रिंट है, विकास को प्रोत्साहन दिया जा रहा है, सरकार के इरादों को इस बजट में दर्शाया गया है। मोदी सरकार ने मास्टर प्लान बना लिया है जिसको लेकर के लगातार घोषणाएं हो रही हैं। 7 इंजन पर इकोनॉमी दौड़ेगी, विस्तार किया जाएगा। अगले 3 साल में 400 वंदे भारत ट्रेन भी बनेंगी, तो एक बड़ी घोषणा यहां पर की गई है। अगले 3 साल में 400 वंदे भारत रेल बनाई जाएंगी। और स्टेशनों के बीच मल्टी मॉडल की कनेक्टिविटी भी दी जाएगी। पीपीपी मॉडल से रेलवे का विस्तार होगा। 3 साल में 400 वंदे भारत ट्रेन बनेंगी, तो 3 साल में 400 वंदे भारत यहां पर ट्रेन बनेंगी। कनेक्टिविटी को कैसे जोड़ा जाएगा, वन स्टेशन वन प्रोडक्ट से काफी फायदा हुआ है। तो डिजिटल पेमेंट की बात की जाए तो डिजिटल पेमेंट लगातार जारी रहेगा और डिजिटल पेमेंट को अधिक अपनाने की बात यहां पर की जा रही है और अपील की जा रही है कि पेमेंट के जो प्लेटफॉर्म्स हैं उन्हें बढ़ाया जाए और यूजर किस तरीके से फ्रेंडली हो सकते हैं डिजिटलाइजेशन से, इस पर बात की जाएगी। तो अर्थव्यवस्था को कैसे मजबूत किया जाए, इस पर मेन फोकस इस बजट में रखा गया है। 7 इंजन पर इकोनॉमी दौड़ेगी, आपको बता दें। तो इजी ऑफ डूइंग बिजनेस को के दूसरे चरण को शुरू किया जाएगा। तीन साल में 400 वंदे भारत ट्रेनें चलाई जाएंगी। प्राकृतिक खेती को भी बढ़ावा यहां पर देने पर जोर दिया जा रहा है, तो किसानों के लिए भी एक बड़े ऐलान यहां किए गए हैं। निजी निवेश को बढ़ावा देना सरकार का लक्ष्य है, इस पर बात की जा रही है। थ्रू अ सिंगल फॉर्म एंड ट्रैकिंग ऑफ द प्रोसेस थ्रू सेंट्रलाइज्ड प्रोसेसिंग सेंटर ग्रीन सीपीसी ग्रीन ई पासपोर्ट्स
the issuance of e-passports using embedded chip and futuristic technology will be rolled out in 22-23 to enhance the convenience for the citizens in their लोगों तक कैसे पहुंचाया जाए इस पर जोर दिया जा रहा है. डिजिटल बैंकिंग के लिए सरकार की कोशिशें हैं कि लगातार इसे बढ़ावा दिया जाए. तो वहीं मोदी सरकार ने मास्टर प्लान बना लिया है जिसके मद्देनजर आपको बता दें विकास को कैसे प्रगति दी जाए इस पर जोर दिया जा रहा है. शिक्षा को कैसे बढ़ावा दिया जाए इस पर भी चर्चा की गई और हाल ही में डिजिटल बैंकिंग में काफी ज्यादा तेजी आई है और यह भी अपील की गई है कि और से ज्यादा डिजिटलाइजेशन किया जाए और डिजिटल पेमेंट्स पर ही फोकस किया जाए. पोस्ट ऑफिस बैंक जोड़े जाएंगे तो एक बड़ी घोषणा यहां पर की गई पोस्ट ऑफिस बैंक जोड़ने में ताकि आपस में पैसे का लेन देन हो सके. 2022 में डाकघरों में कोर बैंकिंग की शुरुआत हुई. 75 जिलों में डिजिटल बैंकिंग की शुरुआत. आपको बता दें 75 जिलों में डिजिटल बैंकिंग की शुरुआत. डिजिटल पेमेंट के लिए प्रोत्साहन लगातार जारी है. पोस्ट ऑफिस बैंक जोड़े जाएंगे आपस में पैसों का लेन देन हो सकेगा जिससे 2022 में डाकघरों में कोर बैंकिंग की शुरुआत हुई. 75 जिलों में डिजिटल बैंकिंग की शुरुआत. और 5 नदियों को आपस में जोड़ा जाएगा ताकि किसानों को लाभ मिल सके उनकी खेती के लिए. ऑर्गेनिक खेती को भी बढ़ावा दिया जाएगा. महिला शक्ति के लिए 3 योजनाएं लाई है सरकार. आपको बता दें महिला सशक्तिकरण को कैसे बढ़ावा दिया जा सकता है इस पर जोर दिया जा रहा है. और पीएम आवास के लिए 40,000 करोड़ रुपए दिए जा रहे हैं. 2,00,000 आंगनवाड़ी केंद्र नए तरीके से बनाए जाएंगे जिससे महिलाओं को आसानी हो जाएगी. हर घर में नल से जल देने का लक्ष्य रखा गया है. नॉर्थ ईस्ट के विकास के लिए 1,500 करोड़ रुपए दिए गए हैं. भारत के अर्थव्यवस्थाओं में तेजी लाई जाएगी इस बजट से. 60,00,000 लोगों को नौकरियां देने का लक्ष्य रखा गया है. 25 साल की बुनियाद तैयार करेगा यह बजट. तो यह बजट 25 साल की बुनियाद को तैयार करेगा. हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया जाएगा. एयर इंडिया का विनिवेश पूरा किया गया है. LIC का IPO जल्द आएगा. 100 साल के ढांचागत सुविधा बढ़ाई जाएगी. क्लीन एनर्जी हमारी प्राथमिकता है. तो इस बजट में क्लीन एनर्जी प्राथमिकता इस पर बात की गई. महिला युवकों को अवसर उपलब्ध होना चाहिए तो महिलाओं को और युवाओं को हर अवसर उपलब्ध कराने की यहां पर चर्चा की गई. और बड़े पैमाने पर चार्जिंग स्टेशनों की स्थापना की जाएगी और इस पर विचार किया जा रहा है. बैटरी अदला बदली नीति भी लाई जाएगी क्योंकि चार्जिंग स्टेशंस बन नहीं पा रहे थे जिसकी वजह से अब बैटरी अदला बदली नीति लाई जाएगी. इस बजट में इसकी भी घोषणा की गई है. जमीन के दस्तावेजों का डिजिटलाइजेशन भी किया जाएगा. अब सब कुछ डिजिटल ही किया जाए इस पर फोकस रखा जाएगा. पेमेंट की बात की जाए पेमेंट भी डिजिटल होंगे. अगर हम जमीन के दस्तावेजों की बात करते हैं तो उसका भी डिजिटलीकरण किया जाएगा. महिला युवकों को अवसर उपलब्ध होने चाहिए. कृषि सेक्टर में तकनीक को बढ़ावा दिया जाएगा और ई पासपोर्ट जारी किए जाएंगे. लोगों को विदेश यात्रा करने में सुविधा होगी. ई पासपोर्ट से लोगों को विदेश यात्रा करने में सुविधा मिलेगी और भविष्य को देख करके शहरी विकास बेहद जरूरी है जिस पर फोकस किया जा रहा है. बजट में अगले 25 साल का ब्लूप्रिंट दिखाया जा रहा है.
एग्री यूनिवर्सिटी को बढ़ावा दिया जाएगा। एमएसपी का भुगतान सीधे किसानों के खाते में होगा, एक बड़ी घोषणा यहां पर किसानों के लिए, एमएसपी का भुगतान सीधे किसानों के खाते में होगा। पीएम आवास योजना से 80 लाख नए मकान बनेंगे और डाकघर में कोर बैंकिंग शुरू की जाएगी, डाकघरों में एटीएम की सुविधा होगी। तो एक नई घोषणा, डाकघरों में अब एटीएम की सुविधा भी होगी। पीएम आवास योजना के मद्देनजर 80 लाख नए घर बनेंगे। सीमावर्ती गांवों में बुनियादी सुविधाओं को उपलब्ध कराया जाएगा। 5 नदियों को आपस में जोड़ा जाएगा। और पीएम आवास योजना में 80 लाख नए मकान बनेंगे। सीमावर्ती गांवों में बुनियादी सुविधाएं बढ़ाई जाएंगी। तो गांवों का विकास कैसे हो, इस पर फोकस किया गया इस बजट में। जिस तरीके से लगातार ये कहा जा रहा है कि इस बजट में 25 साल का ब्लूप्रिंट है और पीएम ई विद्या योजना में 200 चैनलों से पढ़ाई की जाएगी। आपको बताते चले, 200 चैनलों से पढ़ाई करवाई जाएगी। एक क्लास एक चैनल की जगह 12 से 200 चैनल, वन क्लास वन टीवी चैनल से पढ़ाई, क्षेत्रीय भाषाओं में 12वीं तक की शिक्षा दी जाएगी। तो एक बड़ी घोषणा यहां पर छात्रों के लिए की गई है कि जिस क्षेत्र से छात्र आते हैं उनको उन्हीं की भाषा में शिक्षा दी जाए। तो हर क्षेत्र में शिक्षा दी जाएगी, 12वीं तक की शिक्षा उनकी भाषा में उन्हें दी जाएगी। 750 नए ई लैब बनाए जाएंगे। 5 मौजूदा शैक्षिक संस्थानों को विकसित किया जाएगा। तो आपको बताते चले, शिक्षित जो संस्थान है उन्हें भी विकसित किया जाएगा। बैटरी अदला बदली नीति लाई जाएगी। पीएम आवास योजना के विस्तार का ऐलान कर दिया गया है। 80 लाख नए मकान बनाए जाएंगे। फलों का उत्पादन बढ़ाने के लिए भी पैकेज की घोषणा की गई। फलों का उत्पादन बढ़ाने के लिए पैकेज, और हम इस समय ओमिक्रॉन के संकट से गुजर रहे हैं, इसलिए हेल्थ सेक्टर को मजबूत करना ही लक्ष्य है। पूरे देश में कोरोना का टीकाकरण तेजी से हो रहा है। कोरोना संकट के बीच चुनौतियों से निकले हैं और 2 साल में चुनौतियों से लड़ने की लिए हम पूरी तरीके से मजबूत हुए हैं। स्वास्थ्य सुविधाओं को मजबूत करना लक्ष्य है। टीकाकरण अभियान से बड़ी मदद मिली है और अगले 3 साल में 400 वंदे भारत ट्रेनें बनेंगी। तो हर क्षेत्र को यहां पर ध्यान में रखा गया है, हर वर्ग को यहां पर ध्यान में रखा गया है। वन स्टेशन वन प्रोडक्ट से फायदा हुआ। स्टेशनों के बीच मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी दी जाएगी और रोपवे का ऑर्डर पीपीपी मॉडल के जरिए दिया जाएगा। हाईवे विस्तार की अगर बात की जाए तो 25,000 किलोमीटर का हाईवे एक साल में बनाया जाएगा, जिसके लिए 20,000 करोड़ रुपए दिए गए हैं। और शिक्षा को बढ़ाने के लिए डीटीएच सुविधा दी जाएगी। पीएम ई विद्या योजना में 200 चैनलों से पढ़ाई कराई जाएगी और ग्रामीण और दूरदराज इलाकों में किस तरीके से विकास हो सकता है, इस पर फोकस किया जा रहा है। छात्रों के लिए पीएम ई विद्या योजना का ऐलान किया गया। शिक्षा बढ़ाने के लिए डीटीएच सुविधा दी जाएगी। तो आपको बता दें, सरकार का लक्ष्य है कि सभी ग्रामीणों को और सभी ग्रामीण क्षेत्रों में ई को डिजिटल के जो भी साधन है वो प्राप्त होने चाहिए। और सभी ग्रामीण क्षेत्रों में ऑप्टिकल फाइबर लाइन बिछाई जाएगी। ऑप्टिकल फाइबर एक्सपोर्ट प्रमोशन,
पारदर्शिता को बढ़ावा देने की पहल यहाँ की गई है। टेंडर में पारदर्शिता के लिए योजना बनाई जाएगी। The Special Economic Zones Act will be replaced with a new legislation that will enable एक राष्ट्र एक रजिस्ट्रीकरण की पॉलिसी लागू की गई। ई पासपोर्ट भी जारी किए जाएंगे। लोगों को विदेश यात्रा करने में सुविधा होगी, क्योंकि भविष्य को देखते हुए शहरी विकास बेहद जरूरी है, लेकिन इस समय ग्रामीण क्षेत्रों का भी विकास कैसे हो, इस पर भी फोकस हो रहा है। महिला युवकों को अवसर उपलब्ध होने चाहिए। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया जाएगा। 60 लाख अतिरिक्त नौकरी देने की क्षमता है। एयर इंडिया का विनिवेश भी पूरा किया गया है और LIC का IPO जल्द आ जाएगा। 3 साल में 400 वंदे भारत ट्रेनें चलाई जाएंगी। Private industry will be encouraged to take up the design and development of military platforms and equipment in collaboration with DRDO and other organizations through SPV model. An independent nodal umbrella body will be set up for meeting wide-ranging समग्र कल्याण and certification requirements. पर जोर दिया गया है। भारत में गरीबी को मिटाने के लिए भी यहाँ पर चर्चा की गई। पिछले वित्त वर्ष में प्रगति हुई है और इस बजट में सरकार के इरादों को दर्शाया गया है। हाईवे विस्तार पर 20,000 करोड़ का खर्च किया जा रहा है। अगले 3 साल में 400 वंदे भारत ट्रेनें बनाई जाएंगी। देश में निजी निवेश को भी बढ़ावा दिया जाएगा। पिछले 10 साल में हमने बहुत ज्यादा विकास किया है और इस बजट में अगले 25 साल का ब्लूप्रिंट है। Regulations, facilitative actions to build domestic capacities and promotion of research and development will guide भारतीय उद्योग जगत को कैसे प्रभावी बनाया जाए, युवाओं को कैसे नौकरियां उपलब्ध कराई जाए, इस पर चर्चा की जा रही है। PM गति शक्ति योजना को 2 चरणों में चलाया जाएगा। क्लीन एनर्जी क्लाइमेट सरकार की प्राथमिकता है। The risks of climate change are the strongest negative. मेक इन इंडिया के तहत 7 लाख नौकरियां दी जाएंगी और LIC का IPO जल्द ही आ जाएगा। जलवायु परिवर्तन के जो जोखिम है, जिससे लगातार देश जूझ रहा है, इस पर फोकस किया जाएगा कि कैसे इस समस्या को कम किया जाए। कारोबार रोजगार के लिए डिजिटल स्किल को बढ़ावा देने का लक्ष्य रखा गया। तीन साल में 400 वंदे भारत ट्रेनें चलाई जाएंगी, इसकी घोषणा की गई। 5 नदियों को आपस में जोड़ा जाएगा। 60 किलोमीटर लंबे 8 रोपवे बनेंगे। 100 गति शक्ति कार्गो टर्मिनल बनाए जाएंगे। 400 वंदे भारत ट्रेनें 3 साल में चलाई जाएंगी। With priority to fully integrate manufacturing units from polysilicon to solar PV modules. रक्षा में रिसर्च के लिए 25% बजट की घोषणा की गई। 2022 में 5G सर्विस शुरू की जाएगी। गांवों तक ब्रॉडबैंड सर्विस पहुंचाई जाएगी और हर गांव तक इंटरनेट पहुंचाने की कोशिश यहां पर की जाएगी, ताकि ग्रामीण क्षेत्रों का विकास हो सके। हर गांव में इंटरनेट पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। निजी उद्योगों को भी प्रोत्साहित किया जाएगा।
रक्षा में रिसर्च के लिए 25% बजट, रिवर्स लॉजिस्टिक्स टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन एंड इंटीग्रेशन विद एसईजेट की जगह नए कानून आएंगे और रक्षा क्षेत्र में मेक इन इंडिया को बढ़ावा दिया जाएगा। निजी उद्योगों को भी प्रोत्साहित किया जाएगा। 5-7% बायोमास रक्षा में रिसर्च के लिए 25% बजट, एसई जेड की जगह नया कानून आएगा। सिंगल विंडो पोर्टल को बढ़ावा दिया जाएगा। 100 पूरे होने पर आधी आबादी शहरों में होगी। शहरी क्षमता निर्माण के लिए राज्यों को मदद जाएगी। शहरों में जन परिवहन को बेहतर किया जाएगा और शहरों में पब्लिक ट्रांसपोर्ट के इस्तेमाल पर जोर दिया जाएगा। सिंगल विंडो पोर्टल के दायरे को बढ़ाया जाएगा। शहरी क्षमता निर्माण के लिए राज्यों को मदद दी जाएगी। शहरों में जन परिवहन को बेहतर किया जाएगा। फॉर पायलट प्रोजेक्ट्स